गाड़ी मुझे बहुत पसंद है गाड़ी मुझे बहुत पसंद है कितनी कुछ चीजें भूल पानी भी कैसी चीज है आलम की नेमत एक जगह का जिक्र है तो मैं जब यहाँ आई थी सत्रह साल पहले तो गर्मी के दिन थे और मुझे निकलना था निकले पानी पास कर लिया था लेकिन सफ़र लंबा था पानी खत्म हो गया और जब मैं यहाँ पे मैं बता दूँ गर्मी गर्मी नहीं होती है यहाँ सूरज सवा नजे पे आता है जैसा अभी आप लोगों ने कराची में देखा तो यहाँ पे गर्मी में सूरज सवा नजे पर होता है मुझे इतनी शदीद प्यास लगी पानी मेरा ख़त्म हो गया था अब मैं क्या करती मैंने देखा अपने चारों तरफ कि मैं पानी कहाँ से हासिल कर सकती हूँ तो मेरे एक तरफ तो वो था डॉग वॉश का पूरा बिल्डिंग थी बड़ा बड़ा लिखा हुआ था डॉग वॉश दूसरी तरफ़ एक शराब खाना था मैं नाम भूल गई उसका मैंने एक सेकंड में वॉश डॉग को देखा दूसरे सेकंड में शराब खाना देखा और मैं शराब खाने में चली गई <laughs> और वो जो काउंटर पर थी लड़की वो देख के ज़रा सा हैरान हुई जाहिर बड़ी सी चादर उड़े हुए सर ढका हुआ फिर वो सँभली और उसने फिर मुझसे इंग्लिश में पूछा कि मैम आपको क्या चाहिए मैंने कहा कि मुझे ठंडा पानी चाहिए अगर पानी ना हो तो फिर कोई भी कोल्ड ड्रिंक दे दो अल्कोहल के अलावा उसने कहा हाँ मेरे पास कई चीज़ें हैं मरिंडा है और दूसरे सब चीज़ों के नाम लिए तो फिर मैंने मरिंडा ले फिर उससे दो पैक लिए एक वहीं पी लिया मैंने एक अपने साथ रख लिया और एक पानी की बोतल ली कि पता नहीं कितनी देर लगे मुझे वापसी में तो पानी तो याद आया सॉरी इन सब्बारों को देख के मुझे याद आया कि पानी अल्लाह ताला ने कैसी अजीम नेमत अदा की है इंसान को और हमारे वतन में इस पानी की कमी नहीं है लेकिन बड़ी मुश्किल ये है कि इस वक्त पानी पर कब्ज़ा हो गया है इंडिया का पहले तो वही ताशतनंद माहिदे के तहत हमारे दरिया बेचे गए उसके बाद फिर वही सन इकत्तर की जंग में बेचे गए उसमें सज़ा के तौर पर हमारा पानी रोक फ़रख किया गया और अब फिर एक ही दरिया बचा है उस पर भी सुना है कि हिंदुस्तान पांच डैम बना रहा है अल्ला रह हमारे हाल पर रहम करे अल्लाह बहुत बड़ा है, लेकिन ये जुल्म है हमारे यहाँ डैम ना होना कि जब सैलाब उसका दिल चाहता है छोड़ देता है और मीठा पानी सब समंदर में जाता है फिर जब उसका दिल चाहता है तो पानी रोक के खुश्क खाली कर देता है ये हमारे सोचने की बात है कि हमको तो किस तरह से वो करना है अपने आप को सेफ अपने मुल्क को किस तरह से सेफ करना है पानी के मामले में खुद का फील करना है पानी बहुत आता है ऐसी बात नहीं कि नहीं आता हो बिलखसूस बारिश के दिनों में हमारे दरिया भर जाते हैं लेकिन अब क्या किया जाए कि वो सब का सब पानी समंदर के नज़र हो जाता है मीठा पानी समंदर के कड़वे पानी में चला जाके हमारे लिए बेकार हो जाता है हमें भी जगह जगह खाली मंगला डैम नहीं बल्कि नहीं कौन सा डैम बन रहा है कालाबाग डैम जो भी बन रहा है बड़ा डैम उसको बनाया जाए पानी महफूज किया जाए और छोटे डैम भी बेशुमार बनाए जाए इस वक्त पैसे की हालत बिगड़ है पाकिस्तान में आई ये मैं का कर्ज़ा सलवार बन के लटक रहा है लेकिन अगर थोड़ा सा भी सूझ बूझ से काम लें हमारे अशराफ़िया के लोग तो अपना पैसा बाहर से वापस लाएं और पाकिस्तान को हतिया करें इस तरह से हमारे वतन की हालत बेहतर हो सकती है वरना तो फिर आगे देखें अल्लाह ही मददगार है छिहत्तर साल से तो चल रहा है लेकिन अब लगता है अब नहीं चलेगा अब हालात बिल्कुल बिगड़ हैं हैं तनखादार कपड़े को पीस दिया गया है जितना पीसा जा सकता था उतना पीस दिया गया है अब फिर नित नए टैक्सेस के साथ बिल और आ रहे हैं मुझे नहीं मालूम क्या होगा मेरी तरह से और करोड़ों पाकिस्तानियों को नहीं मालूम तो क्या होगा बस सिर्फ अल्लाह की मदद होगी तो पाकिस्तान बच सकेगा गुरबत की दलदल से निकल सकेगा अशराफिया तो अपनी जगह है एक एक बड़े की तनख्वाह सोलह सोलह लाख और उस पर उनको सारी मराआत मुफ्त जब तक के सब नहीं उठेंगे मुल्क में तब तक यही गुंडागर्दी माशी गुंडागर्दी है ये हमारी असराफिया की कि माशी गुंडागर्दी है इस गुंडा गुंडागर्दी से नजाद का वादिया ये है कि आवाम उठें और या तो कहें कि वापस करो और वरना फिर बाहर जैसा कि और मुल्कों में इंकलाब आया है और आता है यही पाकिस्तान के सामने रास्ता रह जाता है अल्लाह रहम करें इस वक्त तो पूरी कोशिश है कि कुचल दिया जाए, आवाम को हर उठने वाली आवाज़ को कुचल दिया जाए बज़र्ग के लेकिन अब आवाज़ें अब उठी हैं बहुत मुश्किल है कि ये आवाज़ें पीछे जाएं, इनको जाना होगा अशराफिया को अपना बोरिया बिस्तर लपेटना होगा अब कब लपेटना होगा ये मैं नहीं कह सकती हूँ बस मैं अल्लाह से दुआ कर सकती हूँ कि हमारे वतन में किसी को भी कोई गत ना पहुँचे कोई मुश्किल ना पेश आए क्या बच्चे हों क्या बड़े हों आमीन समामीन इलाही आमीन